Good morning, children. How are you all? I hope you all are fine at your home. Children, yesterday we studied about, we did book exercise of lesson 2. Today we will do our compactor work and today we will do change the gender. Change the gender means ling badlo. Aap pulling se striling mein karte, striling se pulling means masculine to feminine, feminine to masculine. But in English, there are four kinds of change the gender. Four hote hain children. Yes, they are of four kinds. Means, first are masculine, as you all know, in which all males means boys, men, and all of masculine related to man, they come in that portion. Uncle, father, brother, man. And then second is feminine. Means all females comes in this noun, in this gender. Now see, your mother, sister, grandmother, aunt, so all these comes in female, feminine. Now our third is common. Third is common means jisme aap dono ko include kar sakte ho, male and female, man and woman, jisme aap dono ke liye aap wo use kar sakte ho, that is called common. Now, for example, if you say teacher, if you will say sir and ma'am, then you are differentiating them. Tab aap unko alag alag kar rahe ho. Sir and ma'am. Okay. Sir, aapka masculine mein chala gaya and ma'am will come in feminine. I am saying teacher. Teacher aap dono ke liye use karte ho. Teacher word you say for sir also as well as ma'am also. And that's why टीचर विल कम इन कॉमन, जिसके लिए आप दोनों के लिए यूज कर सकते हो टीचर वर्ड. सेम वे स्टूडेंट, यू आर अ स्टूडेंट. अब स्टूडेंट में चिल्ड्रन गर्ल्स आल्सो कम एंड बॉयज आल्सो कम, सो स्टूडेंट इज आल्सो अ कॉमन जेंडर इन विच हम दोनों को इंक्लूड करते हैं. देन वी कैन से फ्रेंड. अब आपका चाहे बॉयज हैं चाहे गर्ल्स हैं, सब अपने फ्रेंड को फ्रेंड कहते हैं, वेदर शी इज अ गर्ल और ही इज अ बॉय. कोई भी है, वट एवर हुम एवर ही में और शी में भी यू यूज अ वर्ड फ्रेंड. फ्रेंड में आप दोनों यूज करते हैं. सो दीज आर सम काइंड जिन्हें हम कॉमन में यूज करते हैं, कॉमन जेंडर. फिर फॉर दीज वर्ड्स आर विच यू कैन यूज फॉर बोथ मैस्कुलाइन एज वेल एज फेमिनाइन. एंड दिस वॉज आर थर्ड वन, कॉमन. नाउ कम टू फोर्थ वन. नाउ आई वॉन्ट टू टेल यू, फर्स्ट इज मैस्कुलाइन. Second, feminine. Third, common. And fourth is our neuter. Neuter, जिसका gender ही नहीं होता. Now, for example, pen है. No gender. Board is there. No gender. इसमें usually we take all non-living things because they don't have any gender. Your table is there, chair is there, anything non-living thing. Your house is there. So most of the non-living things comes in this gender, that is neuter. And some living things like trees. Trees are living things, but they also come in neuter because they don't have any gender. उनका कोई gender नहीं होता. They are not in masculine as well as feminine nor in common, so they come in neuter. So four genders are there: masculine, feminine, common and neuter. Four, I think clear to you all. Masculine में सब males आप include करते हैं children, like father, brother, grandfather, uncle. Feminine, all mother, sister, and grandmother, aunt. Common, which you use for both, like a friend, teacher, student, and you can say poet. First, poet or poetess था children, male and female, but now we use a poet for both of them and as well as author. Author means जो book लिखता हो,
स्टोरीज दिखता हो. सो ऑथर ऑल्सो कम्स, आप दोनों के लिए यूज करते हैं ऑथर, मेल एज वेल एज फीमेल के लिए. सो ये कॉमन जेंडर हो गए. एंड देन वी हैव न्यूटर इन विच वी जिसमें कोई जिनका कोई जेंडर नहीं होता, आर मोस्टली नॉन लिविंग थिंग्स. नाउ फॉर एग्जाम्पल आई कैन गिव यू सम एग्जाम्पल्स ऑफ मैस्कुलाइन एंड फेमिनाइन, आप कैसे करेंगे. फॉर एग्जाम्पल नेफ्यू. चिरन ये वर्ड यू कैन यूज फॉर योर जिसे हम भांजा या भतीजा दोनों के लिए यूज होता है. इसका फेमिनाइन हो जाएगा नीस. फॉर एग्जाम्पल ये भांजी और भतीजी दोनों के लिए यूज करेंगे नेफ्यू एज वेल एज नीस. हैन का कॉक का हैन हो जाएगा, वेटर का वेटरेस हो जाएगा, प्रिंस का प्रिंसेस हो जाएगा, एम्परर का एम्प्रेस हो जाएगा, मॉम का नन हो जाएगा एंड सो ऑन. ओके चिल्ड्रन, दिस वॉज वन टॉपिक. अनदर टॉपिक टुडे आई विल टेल यू इज पोजेशन. पोजेशन मीन्स किसी का होना, इन द सेंस कि वो चीज उसकी है. जैसे आप अपने अपनी चीज के लिए कहते हो ये तो मेरी है, इट्स माइन. घर किसका है, हम वी जनरली किसी चीज को देखें कि किसका. आप कहते तो मान लो इन स्कूल आपका कोई फ्रेंड अपनी वाटर बॉटल भूल गया है. इफ द टीचर आस्क हूज बॉटल वाटर बॉटल इज दिस, तो आप कहते हो इन हिंदी उसे मेरी फ्रेंड की है. देन हाउ यू विल यूज द वर्ड इन इंग्लिश, इन इंग्लिश यू से माई फ्रेंड बॉटल एंड दैट इज रॉन्ग. वो रॉन्ग है चिल्ड्रन, उसके लिए आप क्या यूज करेंगे, माई फ्रेंड्स बॉटल. माई फ्रेंड्स बॉटल उसमें आपका ये मतलब नहीं कि बहुत सारे फ्रेंड्स हैं आपके, मेरी फ्रेंड की बॉटल है. नाउ वेन इन इंग्लिश यू हैव टू राइट फॉर कार के की यू ऑलवेज यूज अपोस्ट्रोफी एस, अपोस्ट्रोफी एस. नाउ दिस इज कॉल्ड अपोस्ट्रोफी. इसे हम क्या बोलते हैं चिल्ड्रन, अपोस्ट्रोफी. जो ये नीचे लगते हैं चिल्ड्रन दे आर कॉल्ड कॉमा, एंड ये ऊपर लगता है, ये ऊपर लगता है और नीचे हम लिखते हैं एस. सो दिस इज कॉल्ड अपोस्ट्रोफी. Apostrophe ये ऊपर लगता है, इसे वी नेवर से इट कॉमा, इसे कॉमा नहीं कहा जाता. कॉमा आर दीज जो हम नीचे लगाते हैं, दिस इज कॉल्ड apostrophe एंड दिस इज एस, apostrophe एस. नाउ फॉर एग्जाम्पल आप कहोगे कि मैम मेरे घर के पास में एक बच्चों का पार्क है. नाउ बच्चों का पार्क, चिल्ड्रंस पार्क. नाउ चिल्ड्रन इन इट सेल्फ इज प्लूरल, चाइल्ड का चिल्ड्रन होता है तो उसमें एस तो आता ही नहीं है. सो हाउ वी विल राइट इज चिल्ड्रंस पार्क, बच्चों का पार्क. नाउ फर्स्ट क्वेश्चन इज जनरली जो आपसे पूछते हैं, व्हाट इज योर नेम, व्हाट इज योर फादर्स नेम. पापा का क्या नाम है, पापा का. एंड यू स्पीक माई फादर नेम इज, दैट इज रॉन्ग चिल्ड्रन. उसकी हिंदी करो, पापा नाम नहीं, मेरे पापा का नाम, राइट, माई फादर्स नेम. ये हो गया फादर चिल्ड्रन. अगर हम इसके साथ में एस लगा देते हैं तो मीन्स बहुत सारे फादर, लेकिन वी आर राइटिंग लाइक दिस apostrophe एंड एस मीन्स पापा का नाम, फादर नेम.
फादर्स नेम, पापा का नाम. सो यू शुड ऑलवेज स्पीक लाइक दिस, माय फादर्स नेम इज दिस, माय मदर्स नेम इज दिस, माय निक नेम इज दिस. ओके चिल्ड्रन, फादर नेम, नेवर स्पीक माय फादर नेम, माय मदर नेम, दैट इज रॉन्ग चिल्ड्रन. माय फादर्स नेम, मेरे पापा का नाम. अब देखो चिल्ड्रन, अपने आप में प्लूरल है तो हमने उसके साथ में एस नहीं लगाया, अपोस्ट्रोफी एस. पापा का नाम, पापा के साथ में, फादर्स के साथ में अपोस्ट्रोफी ऊपर लगाया एंड दिस इज एस, मींस फादर्स नेम, पापा का नाम. सो आई थिंक फ्रॉम नाउ ऑन यू ऑलवेज स्पीक लाइक दिस, फादर्स नेम, पापा का नाम, माय मदर्स नेम, मम्मी का नाम. फॉर एग्जाम्पल, आपके फ्रेंड का नेम अतुल है एंड ही फॉरगॉट हिज बॉटल इन स्कूल, वो अपनी बॉटल स्कूल में भूल गया, व्हाट यू विल स्पीक? अतुल बॉटल, अतुल की बॉटल है. इन हिंदी यू स्पीक लाइक दिस, हाउ यू विल स्पीक इट इन इंग्लिश? अतुल्स बॉटल. अब चिलन, आई हैव ऑलवेज सेड व्हेन वी कन्वर्ट देम टू प्लूरल, प्लूरल में कन्वर्ट करते हैं व्हेन, तो हम नेम के आगे वी नेवर यूज एस, राइट चिल्ड्रन? बट हियर वी विल राइट लाइक दिस, अतुल्स बॉटल, अतुल्स बॉटल, अतुल की बॉटल है, अतुल्स बॉटल, राइट चिल्ड्रन? अब नेम के आगे हमने डायरेक्ट एस नहीं लगा, अपोस्ट्रोफी एस, दिस इज कॉल्ड अपोस्ट्रोफी एज आई टोल्ड यू एंड दिस इज एस. तो दीज आर पोजेशन नाउंस, मींस ये बॉटल किसकी है? अतुल की है. किसका घर है? फॉर एग्जाम्पल रीटा का घर है, रीटाज हाउस, रीटाज हाउस. दीज आर नेम के आगे आपने एस लगाया है, सिंगुलर के आगे एस लगाया है. जब ऑलरेडी हमारे नाउन में एस लगा हो, देन हाउ यू विल राइट दिस? फॉर एग्जाम्पल, ही लिव्स इन अ गर्ल्स हॉस्टल, शी लिव्स इन अ गर्ल्स हॉस्टल. कहाँ रहती है? लड़कियों के हॉस्टल में. अब गर्ल्स हॉस्टल, राइट चिल्ड्रन? गर्ल्स हॉस्टल. अब व्हेन यू कन्वर्ट इट इनटू हिंदी, लड़कियां हॉस्टल, राइट? लड़कियों का हॉस्टल. इफ यू राइट अपोस्ट्रोफी एस, देन हाउ विल यू स्पीक? गर्ल्स हॉस्टल. नो, दिस इज रॉन्ग, इसमें ऑलरेडी एस है. सो हम क्या करेंगे? व्हाट वी विल डू इज We will erase this S. हम ये S नहीं लगाएंगे. We will not write this S because S is already written. We will write only apostrophe. हम केवल apostrophe लगाएंगे. Now girls hostel, इसका मतलब है लड़कियों का hostel. Girls अपने आप में it's plural, so लड़कियों का hostel. गर्ल्स हॉस्टल, अपोस्ट्रोफी वी विल नॉट राइट एस, वी विल ओनली राइट अपोस्ट्रोफी. अंडरस्टैंड चिल्ड्रन, इफ इट इज प्लूरल एंड ऑलरेडी इट इज रिटन एस, प्लूरल है एंड एस इज रिटन, सो व्हाट वी विल डू इज वी विल जस्ट राइट एन अपोस्ट्रोफी आफ्टर इट. हम उसके बाद में सिर्फ एक अपोस्ट्रोफी लगा देंगे एंड आवर सेंटेंस विल बी कंप्लीट. So these are called possession nouns and we can do some examples children so that it will be very clear to you. Now the queen's clothes are expensive. Ab queen ke clothes expensive hote hain. Expensive means mehenge. What we will write is queen's clothes. Queen's s is written, uske beech mein kya aayega? What will come is apostrophe. चिल्ड्रन, इसका मतलब है कि this is singular. Queen के clothes.
बट इफ यू लाइट लाइक दिस डिफरेंस इज यहां पे मीन्स बहुत सारी रानियां, इधर रानी के कपड़े, राइट चिल्ड्रन, रानी के कपड़े, एंड हियर इट मीन्स बहुत सारी रानियां, क्वींस क्लोथ. नाउ हियर इज दिस इज केविन्स बेड. अब केविन्स बेड, बहुत सारे केविन्स नहीं है चिल्ड्रन, ओनली केविन्स केविन्स बेड, केविन का बेड है. लाइक दिस चिल्ड्रन यू हैव टू डू दिस पोजेशन नाउन्स. नाउ यू कैन ऑल्सो सी आई लाइक द स्मेल ऑफ रोजेस. तो आई लाइक द स्मेल ऑफ रोजेस मीन्स गुलाब की महक, गुलाब की महक, स्मेल ऑफ रोज. रोज, इसको आप रोजेस नहीं पढ़ेंगे चिल्ड्रन, रोज स्मेल, रोज स्मेल, क्योंकि हम इसमें रोज बोलते हैं, रोजेस नहीं बोलते. सो रोजेस विल नॉट कम, रोज स्मेल. और यू कैन राइट रोजेस लाइक दिस, रोजेस स्मेल, रोज की स्मेल या गुलाबों की महक. ऑल द स्टूडेंट बुक्स आर ऑन द टेबल, ऑल द स्टूडेंट्स बुक. अब स्टूडेंट्स ऑल द स्टूडेंट्स बुक ऑलरेडी एस इज रिटर्न चिल्ड्रन, पहले से एस दिया हुआ है हमें, मीन्स सारे बच्चों की बुक्स. सो वट यू विल डू नाइट नाउ इज कहां हम एपोस्ट्रोफी लगाएंगे चिल्ड्रन, एंड वी विल नॉट राइट एन एस. एंड वाई वी विल नॉट राइट एन एस, बिकॉज ऑलरेडी एस इज गिवन. स्टूडेंट्स बुक यानी कि स्टूडेंट्स की बुक्स, ये ऑलरेडी अंडरस्टूड है, ये दिस इज द डिफरेंस चिल्ड्रन. एक स्टूडेंट की बुक है, स्टूडेंट्स बुक, रोहित बुक. ओके चिल्ड्रन, मीन्स अब स्टूडेंट्स बुक्स, यहां ऑलरेडी एस दिया हुआ है, सो वी विल राइट ओनली एन एपोस्ट्रोफी, वी विल नॉट राइट एन एस. इधर रोहित की बुक, नेम है सिंगुलर एस, स्टिल हम क्या करेंगे एपोस्ट्रोफी एस, देयर विल बी गैप बिटवीन एस. अगर हम यही एस लगा देते ऐसे, इसका मतलब बहुत सारे स्टूडेंट्स, और ये लगा देते हैं तो मतलब स्टूडेंट्स की बुक्स. और यू कैन से बर्ड्स नेस्ट, एक पक्षी का घोंसला, बर्ड्स. नाउ हियर द डिफरेंस चिल्ड्रन, सी द डिफरेंस चिल्ड्रन क्लियरली, बर्ड्स नेस्ट. अब इधर सिंगुलर है तो हमने एपोस्ट्रोफी एंड एस वी हैव रिटन, एंड हियर We have written only an apostrophe because S is already written. But in some cases like children's park, children's park, children, the word children's is wrong because children in itself is plural. What we will write is like this, apostrophe S, because in it S is not given. ये plural जरूर है but इसमें S नहीं दिया हुआ children. That's why we will say children's park. जिसमें हमारा already plural में s दिया होता है, we write only apostrophe like this. And the words in which s is not given in plural, we will write apostrophe s. And singular में तो children we will always write apostrophe s. So this is the difference.
दिस इज द डिफरेंस चिल्ड्रन वेयर यू हैव टू राइट अपोस्ट्रोफी एस इन प्लूरल वेयर यू हैव टू राइट ओनली अपोस्ट्रोफी एंड वेयर यू हैव टू राइट अपोस्ट्रोफी एस प्लूरल में भी कहां आप अपोस्ट्रोफी एस लिख सकते हो बिकॉज इन इट एस इज नॉट गिवन सो थ्री कंडीशंस आई हैव टोल्ड यू अबाउट पोजेशंस आई होप द टॉपिक इज क्लियर टू यू इफ एनी डिफिकल्टी वी विल डिस्कस इट इन लाइव क्लास सो चिल्ड्रन स्टे एट होम स्टे हेल्दी एंड स्टे सेफ थैंक यू